अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताने लगा हूँ कि थर्मोस्टेट फ्रिज का कैसे हमें पता लगेगा कि थर्मोस्टेट ख़राब है या सही। जी दोस्तों, मैं इस वीडियो में ये बताने लगा हूँ कि थर्मोस्टेट कैसे चेक करते हैं कि थर्मोस्टेट ख़राब है या सही। ये देखो, ये थर्मोस्टेट की तार आ रही है इधर से, ये मैंने पहले ही उतार ली हैं। ये दो तारें हैं, ये थर्मोस्टेट की हैं और ये बल्ब की हैं। ये इन है और ये आउट है और ये लीड है हमारी मेन। ये देखें शो। और हम इसे चेक करने लगे हैं कि आया हमारा थर्मोस्टेट ख़राब है या नहीं। मीटर को कंटिन्यू ऊपर सेट करें जहाँ बेल बजती है। ये देखें, ये जो दो तारें हैं ना, ये थर्मोस्टेट की हैं। अगर इन पर बेल बजे तो हमारा थर्मोस्टेट सही है, वरना हमारा थर्मोस्टेट ख़राब है। ये देखें, बेल बिल्कुल नहीं चल रही, लिहाजा हमारा थर्मोस्टेट ख़राब है। हम लिहाजा थर्मोस्टेट तब्दील करेंगे, नया लगाएंगे। जी दोस्तों, ये हमारा, मैंने ये डब्बी पहले खोली हुई है। ये हमारा थर्मोस्टेट पुराना ख़राब है। ये इसका नट लगा है, इसे इस प्रकार से खोलें, ऐसे, और इसे अंदर की तरफ धकेलें। ये निकल गया। ये हमारा यहाँ पर जैक लगा हुआ था थर्मोस्टेट की तारों का, ये हमने पहले उतार लिया ताकि आसानी से इसकी तारें लगा सकें। और ये इसकी बैलो है, इसे इस ऐसे खींचें अपनी तरफ, ये बाहर निकले। अब हम इसका थर्मोस्टेट तब्दील करेंगे। ये जो 3, 6 और 4 है ना, ये 3 हीटर का पॉइंट है, ये 4 इन यानी मेन पॉइंट है, ये जो 6 मेन पॉइंट है, सॉरी इन है, यानी जो तार करंट हमारी यहाँ से इसके बीच जाएगी और यहाँ से वापस जाएगी 4 से। ये 4, लिहाजा हम इसे तब्दील करेंगे। ये हमारा न्यू थर्मोस्टेट है। ये जैसे हमने तारें उतारनी है वैसे इस पर लगाने, कोई मुश्किल नहीं है, बिल्कुल आसान है। ये देखें, ये वाला 3 पॉइंट है और ये हमारा 6 पॉइंट है मेन। ये हमारा 4 पॉइंट है और ये अच्छा की तार, ये यहाँ पर लगा। और इसे हम ऐसे
ये इसका नट लगाएं ताकि थर्मोस्टेट टाइट रहे। प्लास या नोकी प्लास की मदद से इसको फुल टाइट कर देना। ये हमारा जैक है जो कि इस राह में लगाना है। ये जैक और ये इसकी बैल है। और ये बैलों को इस राह में ढकेल लेना है। ये हमने थर्मोस्टेट बिल्कुल फिक्स कर दिया। अब हम इसकी बैक साइड पर चेक करेंगे कि आया हमारी लीड चल रही है या ख़राब है। नहीं चल रही। जी दोस्तों, ये थर्मोस्टेट की 2 तारें हैं, ये बल्ब की हैं। अब हम इसको चेक करेंगे। ये देखें, ये अब कंटिन्यू बज रही है, लिहाजा हमारा थर्मोस्टेट बिल्कुल ठीक है और तारों के कनेक्शन भी बिल्कुल ठीक हुए हैं। अब मैं इसकी वायरिंग करने का तरीका बताने वाला हूँ आपको। 3 तारें ये हैं, ये ऐसा किया, ये काट भी दें तो इसका कोई मसला नहीं है। इसको कटर की मदद से काट दें। ये दें, ये इसकी मेन लीड है। ये देखें, इसके अंदर भी एक अर्थ की तार है, इसे भी काट दें, इसका कोई मसला नहीं। ज़्यादा इसे कटर की मदद से काट दें। ये जो मेन लीड है शू वाली, ये थर्मोस्टेट की एक तार, इसे आपस में ऐसे अटैच कर दें। इसमें करंट यहाँ से जाएगी,
इस प्रकार से लगा दें। ये हो गया। इसके साथ नहीं लगानी थर्मोस्टेट की, यानी इसके साथ बल्ब की लगानी है। एक थिमल यहाँ लगाना और एक यहाँ लगाना। ये इन है, यहाँ से ये तार करंट इधर गया, यहाँ ये इन है और ये आउट है। ये वाली इन पर लगाना, आउट पर नहीं लगाना थिमल। ये दो थिमल है। एक यहाँ पर लगा देंगे। और एक यहाँ। ये जोड़ बिल्कुल टाइट लगाने हैं, ढीले रहे तो स्पार्क होंगे। बिल्कुल टाइट करने हैं। और अब इसको टेप की मदद, इसके जोड़ टेप की मदद से डाल देंगे, ये अर्थ लीक ना हो, फ्रिज हमारी शॉर्ट ना हो। अब हम इसके कनेक्शन चेक करेंगे, यार हमारे कनेक्शन ठीक लगे हैं या ख़राब। इसका मेन शू पार कर लेंगे फ्रिज का, और ये जो थिमल हैं इनको आपस में धकेल देना है ऐसे ही। ये देखो हमारी कंटिन्यू यानी बेल बज रही है, लिहाजा हमारे कनेक्शन बिल्कुल ठीक है। ये देखें, यहाँ से उतार देंगे तो फिर नहीं बेल बजेगी। अगर बजेगी तो हमारे कनेक्शन ख़राब है, नहीं बजेगी तो हमारे कनेक्शन ठीक है। इसके साथ जोड़ेंगे तो फिर हमारी बेल बजेगी। ये देखें, अब हम रिले के साथ इसके थिमर लगाएंगे। एक सी पर लगाना है, जो सा मर्जी, ये वाला लगा लें या ये वाला लगा लें, जो आसानी से लग जाए। यहाँ पर ये देखें, ये सी पर लगा दिया है, और ये एन है, ये एस है। एस पर नहीं लगाना, एन पर लगाना है। ये देखें, ये हमारा थिमल थोड़ा सा लूज है, इसे इस तरह से टाइट कर दें।
ये देखें बिल्कुल टाइट हो गई। अब हम इसे कंप्रेसर के साथ अटैच करेंगे। ऐसे अब हम फ्रिज भी आपको चला कर दिखाएं, लिहाजा हमारी फ्रिज चल रही है या नहीं। ये देखें, ये मैंने शू लगाया इसका, और ये देखें ये हमारी फ्रिज 6 पॉइंट ले रही है, बिल्कुल सही चल रही है। लिहाजा हमारे कनेक्शन बिल्कुल सही हुए हैं। ये देखें डब्बी मैंने अभी फिक्स नहीं की है, इसका बल्ब भी बन चुका है, यानी हमारे कनेक्शन बिल्कुल ठीक हुए। ये बहुत ही आसान तरीका है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। शुक्रिया।